हेलो फ्रेंड्स, वेलकम माय चैनल। कैसे आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फाइनली मेरे घर में आज एसी लग चुका है, जिसका मुझे काफ़ी दिन से इंतज़ार था। आई एम सो हैप्पी कि मेरे घर में एसी लग गया यार। ये आया था तेरस में था, बट हम लोग बिज़ी थे थोड़ा, तो इस वज़ह से हम लोग इसको सेट नहीं करवा पा रहे थे। फाइनली आज ये सेट हो चुका है और इसका उद्घाटन मैंने ही किया है। मुझे बहुत खुशी हो रही थी। आप सब मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और जिसने मेरे चैनल को अभी तक फॉलो नहीं किया, फॉलो कर लो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। कमेंट्स में कांग्रेचुलेशन बोलना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।